सब्सक्राइब करें मेरे चैनल बिग बर्ड्स लवर्स को और दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि आपको मेरी वीडियोस मिलें सबसे पहले। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है जिब्रान अहमद और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं बिग बर्ड्स लवर्स। जी फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूं कि आप और आपके बर्ड्स बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज की जो हमारी वीडियो है ये पार्ट 2 है कॉकटेल की बेसिक के ऊपर। जिन दोस्तों ने इसका पार्ट 1 नहीं देखा, ऊपर आई बटन पे लिंक आ रहा है जनाब, उस पर क्लिक करें और पार्ट 1 देख लें तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो इस वीडियो के पार्ट 1 में मैंने आप लोगों से शेयर किया था कि आपको बर्ड कैसे लेने हैं, अपने ब्रीडर पे लेने हैं या पट्ठे रखने हैं। पट्ठे लेते हैं तो आपको उसकी टेक केयर कैसे करनी है, उसको कैसे संभालना है, किस एज में लगाना है, और केज बॉक्स हर चीज़ मैंने आपसे डिस्कस कर ली थी। आज इसके पार्ट 2 में हम डिस्कस करेंगे इनकी ब्रीडिंग के ऊपर। तो फ्रेंड्स, जब आप केज की सेटिंग कर लेते हैं, बॉक्स लगा लेते हैं, तो उसके बाद जो है वो जब पेयर अगर बॉन्डेड है और वो ब्रीडिंग मूड में है तो सबसे पहले मेल बॉक्स में जाता है, बॉक्स का जायज़ा लेता है और विस्लिंग करता है बॉक्स के अंदर। और उसके बाद फ़ीमेल जाती है और जब देखते हैं कि बिल्कुल हर चीज़ सिक्योर है, हमें किसी चीज़ का कोई ख़तरा नहीं है, तो फिर वो मीटिंग करते हैं। कॉकटेल 3 बार मीटिंग करते हैं। उसके 1 हफ़्ते के बाद कॉकटेल एग ले कर देते हैं। जब एग ले हो जाएं तो आपने उनको डिस्टर्ब नहीं करना, बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करना। बस आपने एक दफ़ा देख लेना है कि बॉक्स में एग है या नहीं है। उसका ये है कि आप देखेंगे कि कोई एक पीस मेल या फीमेल बॉक्स में टाइम ज़्यादा दे रहा है, आपको बाहर नज़र नहीं आ रहा, बाहर एक पीस नज़र आ रहा है या हो सकता है आपको दोनों ही बॉक्स में नज़र आएँ, तो आप समझ लें कि आपके पास कॉकटेल की ब्रीड आ गई है। उसके बाद आप बॉक्स खोलेंगे और एक दफ़ा देख लेंगे कि उन्होंने एग दिए हैं या नहीं दिए। अगर एग दिए हैं तो फिर आपने उनको 10 दिन तक डिस्टर्ब बिल्कुल भी नहीं करना। 10 दिन तक वो जो है अपने एग पूरे कर लेगी और इनकी एग देने की तादाद जो होती है वो 4 से लेकर 8 भी हो सकती है, 9 भी हो सकती है, डिपेंड करता है आपके बर्ड की क्वालिटी के ऊपर। तो 10 दिन में जब वो एग ले पूरे कर लेगी तो आपने जो है वो एग्स की कैंडलिंग कर लेनी है, देख लेना है। अगर अंडे फर्टाइल हैं तो ठीक है, अगर अंडे आपको अनफर्टाइल लगें तो आप अंडों को फेंक दीजिएगा और उनको दोबारा ब्रीडिंग का चांस दें। और अगर अंडे फर्टाइल हैं तो जनाब फिर आपने उसको डिस्टर्ब नहीं करना और वो एग जो हैं वो तकरीबन 18 से लेकर 23 दिन तक हैच हो जाएंगे। तो इसका ये है कि जब पहले दिन अंडा दे, बर्ड अंडा दे, आप उसकी डेट नोट कर लें। बच्चे जब बॉक्स में निकलना शुरू हो जाएं तो आपने इनके सॉफ्ट फूड का ख़ास ख्याल रखना है। मैं आपको बताता चलूं कि बच्चा जो है वो 45 दिन में, तकरीबन 45 दिन में बॉक्स से बाहर आ जाता है और बच्चे की सेल्फ होने की उम्र तकरीबन 2 से ढाई माह होती है। 2 से ढाई माह में आपका जो कॉकटेल का बच्चा है वो बिल्कुल सेल्फ हो जाता है। तो जनाब, जब आप देखें कि कॉकटेल के बच्चे बॉक्स से बाहर आना शुरू हो गए हैं या बड़े हो गए हैं तो आप काइंडली उनका बॉक्स उतार दें, क्योंकि अगर आप बॉक्स नहीं उतारेंगे तो हो सकता है वो दोबारा मीटिंग करें और ब्रीडिंग मूड में आ जाएं और वो फीमेल जो है वो दोबारा एग ले करना शुरू कर दे, जिसकी वजह से उनका ध्यान जो होता है वो एग पे होता है और वो बच्चों को प्रॉपर फीड नहीं करवाते, जिसकी वजह से बच्चा बड़ा होकर भी मर जाता है। अगर आप कॉकटेल की बहुत अच्छी ब्रीड लेना चाहते हैं, अच्छी एवरेज लेना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि जो बच्चे निकलते हैं वो एक्सपायर भी ना हो, तो याद रखिएगा गर्मी के 2 महीने जिसमें सख्त गर्मी होती है और सर्दी के 2 महीने जिसमें सख्त सर्दी होती है, आप उनके बॉक्स उतार दें और इनसे ब्रीड मत लें। फिर आप देखें जो बाकी महीने होंगे इनको प्रॉपर रेस्ट भी मिल जाएगा और उसमें जो है वो आप बॉक्स लगाएंगे तो आपको ब्रीड भी बहुत अच्छी आएगी, बच्चे मरने के चांसेस भी बहुत कम होंगे। अब बात कर लेते हैं कि कॉकटेल के बच्चे मरते क्यों हैं। बहुत सारे लोग हैं, तकरीबन 85% दोस्त ऐसे हैं जिन्होंने कॉकटेल लगाए हुए हैं लेकिन उनके बच्चे एक्सपायर हो जाते हैं। ये कॉकटेल में सबसे बड़ा इशू होता है। तो आज मैं आपको छोटी सी ऐसी टिप्स दे दूंगा जिसकी वजह से इनके बच्चों के मरने की रेशियो बहुत कम हो जाएगी और उम्मीद करता हूँ कि बच्चे बिल्कुल भी नहीं मरेंगे। और जब बच्चे निकलना शुरू हों तो जनाब सबसे पहले आपने इसकी फ़ीड में थोड़ी सी चेंजिंग करनी है। सबसे पहले आपने फ़ीड में से जो आपने सनफ्लावर सीड डाली हुई है वो आप निकाल दें। सनफ्लावर सीड आपने नहीं डालनी, क्योंकि ये ऐसे ही सनफ्लावर सीड को छीलते हैं और इसके अंदर जो दाना होता है वो खा लेते हैं और ऐसे ही बच्चों को फ़ीड करवा देते हैं, जो कि उनकी खुराकी नाली में फंस जाता है और बच्चा जो है ना वो एक्सपायर हो जाता है। जब आप इनकी फीड से सूरजमुखी का सीड निकाल लेंगे तो उसके बाद आपने जनाब एवरी डे इनको फ्रेश दाना डालना है।
जब आप इनको फ्रेश दाना डालेंगे तो जनाब आपने इसके ऊपर कनेरी सीड की टॉपिंग करनी है। आप एक्स्ट्रा से कनेरी सीड ख़रीद कर रख लें, और कोई भी कॉकटेल के अलावा कोई भी बर्ड हो जब उसके बच्चे निकले हों तो आप कनेरी सीड की ऊपर दाने के ऊपर टॉपिंग किया करें। उसका फ़ायदा ये होता है कि बच्चे बड़े अच्छे ग्रो करते हैं, उनकी हेल्थ अच्छी रहती है और उनकी फ़ीदर कंडीशन भी बहुत अच्छी रहती है। और बच्चे मरने की एक और भी सबसे बड़ी वजह बताता चलूँ कि जिन्होंने 2 कॉकटेल रखे हुए हैं और वो देखते होंगे कि जब उनके बच्चे थोड़े से बड़े होते हैं, तकरीबन 1 हफ़्ते के या 10 दिन के होते हैं, तो कॉकटेल की आदत है कि वो उनको छोड़कर बॉक्स से बाहर आ जाते हैं, और बॉक्स में तभी जाते हैं जब उन्होंने बच्चों को फ़ीड करवाना होता है। तो उसमें जो है वो बच्चे बॉक्स के अंदर रहते हैं और वो उसमें बीठे भी करते हैं, और जो आपने अंदर उसके बूरा डाला होता है, जो आपने वुड शेप डाली होती है, वो आहिस्ता आहिस्ता गीली होनी शुरू हो जाती है। तो एक तो बाहर से सर्दी होती है, जो है पेरेंट्स भी उनको हीट नहीं दे रहे होते, और नीचे नमी की वजह से बच्चों को नीचे से भी ठंड लग रही होती है और बच्चा एक्सपायर हो जाता है। और हम ये सोचते हैं कि पेरेंट्स तो सही फीड करवा रहे थे लेकिन बच्चा फिर भी एक्सपायर हो गया। तो ये सबसे बड़ी वजह होती है बच्चे के मरने की। तो याद रखें, आप हमेशा हर रोज़ इंस्पेक्शन करें। जब भी बच्चे निकले हों आपने एवरीडे बच्चों की इंस्पेक्शन करनी है। आप बिल्कुल परेशान ना हो, वो अपने बच्चों को कुछ भी नहीं कहेंगे, और आपने जो है वो बूरा लाजमी चेक करना है, और कोशिश करें कि हफ़्ते में एक दफ़ा बूरा उनका लाजमी चेंज कर दें। और अगर आप देखें कि ज़्यादा बच्चे हैं तो 2 से 3 दिन में भी आपको बूरा चेंज करना पड़ेगा। उसका तरीका भी मैं आपको बता देता हूँ कि बच्चों को जो है वो आपने बॉक्स से निकाल लेना है और किसी और जगह पे रख लेना है, किसी बर्तन में रख लेना है, और आपने पुराना बूरा अच्छी तरह से निकालना है। बूरा निकालने के बाद दोबारा कोपेक्स पाउडर डालना है थोड़ा सा, और नया बूरा डाल देना है बिल्कुल खुश्क, और बच्चों को आपने दोबारा वापस रख देना है। कॉकटेल के बच्चे मरने की सबसे एक और बड़ी वजह यह भी होती है कि जनाब हम उनको प्रॉपर सॉफ्ट फूड नहीं डालते। सॉफ्ट फूड का आपने ख़ास ख्याल रखना है। एवरी डे आपने 2 टाइम उनको सॉफ्ट फूड डालना है, और सॉफ्ट फूड हमेशा बदल बदल कर डालना है। मिसाल के तौर पर आप सॉफ्ट फूड डाल सकते हैं उनको, एग ब्रेड डाल सकते हैं, आप बॉयल राइस डाल सकते हैं, दूध या सिट्टा बच्चों की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा होता है, आप वो डाल सकते हैं। और जो भी आप सॉफ्ट फूड डालते हैं कोशिश करें कि कम डालें, लेकिन दिन में 2 दफ़ा डालें। और याद रखिएगा, जो सॉफ्ट फूड की टाइमिंग है वो आपको चेंज नहीं करनी। मतलब अगर ऑफिस जाने से पहले आपने एक टाइम रख लिया है कि मैं अगर ऑफिस या जो जहाँ पे भी आप जाते हैं जाने से पहले अगर जो सॉफ्ट फूड डालते हैं जिस टाइम पे डालते हैं उस टाइम पे ही आपने इनको डालना है, और शाम को जब आप वापस आते हैं तो शाम को भी आपने उसी टाइम पे डालना है। ऐसा नहीं है कि आपने अब सुबह डाल दिया, कभी दोपहर को डाल दिया, कभी शाम को डाल दिया, तो भी जो है ना वो कॉकटेल बच्चों को फीड नहीं करवाता और बच्चे एक्सपायर हो जाते हैं। जिन दोस्तों ने कॉकटेल रखे हुए हैं वो इस चीज़ को नोट करते होंगे कि जब वो अपने शेड में जाते हैं या कॉकटेल के केज के पास जाते हैं तो वो उनका वेट कर रहे होते हैं और राइट लेफ़्ट भागते हैं कि हमें ये कुछ डालेगा, और जब आप नहीं डालते तो वो मायूस हो जाते हैं। तो जनाब मैंने इस वीडियो में कोशिश की है कि मैक्सिमम इस टॉपिक को कवर कर सकूं, आपको प्रॉपर बेसिक बता सकूं, स्पेशली जो बच्चे मरने की वजह है वो भी आपको बता सकूं। इसके अलावा अगर कोई चीज़ रह गई है तो जनाब आप मेरे से कमेंट्स में पूछ सकते हैं। कोई भी चीज़ डिस्कस करना चाहें आप कमेंट्स में कमेंट्स करें, मैं आपको उसका रिप्लाई इंशाल्लाह ज़रूर करूँगा। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अपने फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।